ऐसे जीव जिन्हें हम इंसानों की वजह से इवॉल्व होना पड़ा, ये पहले से ऐसे नहीं थे। नंबर 1 बियर्स। अलास्का में रहने वाले भालुओं को सिर्फ इसीलिए मार दिया जाता था ताकि इनकी खाल को बेचकर पैसे कमाए जा सकें, और क्योंकि ज्यादातर बड़े भालुओं को ही निशाना बनाया जाता था, इसीलिए रिसर्च में सामने आया है कि पिछले 50 सालों में इनका आकार लगातार घटता जा रहा है। नंबर 2 बर्ड्स। अक्सर मेल बर्ड्स फीमेल बर्ड्स को अट्रैक्ट करने के लिए गाने गाते हैं, पर शहरों में बढ़ रहे शोर के कारण इनके बीच कम्युनिकेशन सही से नहीं हो पाता। पर अब ऐसा देखा गया है कि पक्षियों की आवाज पहले के मुकाबले 30% बढ़ गई है, मतलब अब ये और भी ज्यादा तेज चिल्ला सकते हैं।